বিজেপি নেতার মাথা ফাটিয়ে দেওয়ার অভিযোগ উঠল মারধর করা হলো বিজেপি নেতার ভাইকেও এই অভিযোগে তীর উঠল তৃণমূলের দিকে ভিত্তিহীন অভিযোগ পাল্টা দাবি করলেন তৃণমূলের নেতৃত্ব এই নিয়েই উত্তেজনা ছড়িয়ে পড়ল অন্ডালে বিজেপি করাটা কি কাল হয়ে দাঁড়ালো রানীগঞ্জ বিধানসভার বিজেপি যুব মোর্চার দু নম্বর মণ্ডলের সভাপতি সঞ্জয় চৌধুরী ও তার পরিবারের আজ আসানসোল লোকসভার অন্তর্গত অন্ডালের পার্টি অফিসে বিজেপি কর্মী সম্মেলন ছিল যে কর্মী সম্মেলনে এসেছিলেন দলের প্রার্থী সুরিন্দর সিং আলুওয়ালিয়াও অভিযোগ বিজেপির যুব মোর্চার দু নম্বর সভাপতি সঞ্জয় চৌধুরীর একটি দোকান আছে কাজরার রচিপুরে। কয়েকজন এসে প্রথমে আগ বাড়িয়েই ঝগড়া শুরু করে তারপর মারধর করে সঞ্জয় চৌধুরীর ভাইকে খবর পেয়েই বাড়ি থেকে দোকানে ছুটে আসে বিজেপির যুব মোর্চার নেতা সঞ্জয় চৌধুরী এবং অভিযোগ করা হয় প্রতিবাদ করা মাত্রই তাকে মাটিতে ফেলে মারধর শুরু হয়ে যায় এবং ফাটিয়ে দেওয়া হয় তার মাথাও অভিযোগের তীর স্থানীয় এক তৃণমূল কর্মী এবং তার দলবলের বিরুদ্ধে অন্ডাল থানার পাশাপাশি নির্বাচন কমিশন লিখিত অভিযোগ দায়ের করা হয়েছে যদিও ভিত্তিহীন এই অভিযোগ বলছে তৃণমূলের নেতৃত্ব গোটা ঘটনাকে ঘিরে অন্ডালের কাজোড়া এলাকায় ব্যাপক উত্তেজনাও ছড়িয়ে পড়ে জেলার বিজেপি সভাপতি বাপ্পা চ্যাটার্জি হুঁশিয়ারি দিয়েছেন যদি দুষ্কৃতীরা ধরা না পড়ে তাহলে লাগাতার আন্দোলন শুরু হবে আসানসোল লোকসভা নির্বাচনে হার নিশ্চিত জেনেই তৃণমূল কর্মীরা এইরকম মারমুখী হয়ে উঠেছে বলে তার অভিযোগ কি मेरे साथ मतलब हम दुकान में काम कर रहे थे सामान सही आ रहे थे तो वो आया एक आदमी वो हमसे सामान लेने लग मतलब बोलने लगा उसका पूरा व्यवहार पूरा ख़राब था क्या बोल रहे मैंने क्या बोल के मार्केट वो बोल रहा है हमको सामान दो हमको ये सामान चाहिए क्या बोला हम बोले कि रुकिए भैया हम तो अकेले हैं दुकान में कोई है नहीं तो रुकिए थोड़ा हम दे रहे हैं मार दिया उसके बाद बोल रहा है तुम लोग ज्यादा तुम लोग का हो गया है तुम लोग दोनों भाई बहुत बड़ा बदमाश हो गया है तुम लोग यही सब करता है क्या करता है बदमाशी करता है पार्टी पॉलिटिक्स करता है कौन वही बोल रहा था पार्टिक? कि हम मेरा भाई करता है बीजेपी तो इसीलिए वो तो फिर हम लोग जो मारपीट किया मतलब कौन था उसका नाम दिलीप अकुरिया था और उसके साथ दो तीन आए थे पहले वो लोग कौन पार्टी करता है वो लोग तीन सी पार्टी करते हैं अभी क्या चाहते हैं हम लोग हम लोग न्याय से आते हैं हम लोग के साथ गलत हुआ वो लोग पुलिस भी बड़ा बाबू आए थे ऑफिसर इंचार्ज अंडाल के तो वो बोले कि आप लोग आइए अंडाल थाना में लेकिन वो लोग किसी का बात नहीं सुने वो लोग हिड़ लो तंत्र पर ही भरोसा करते हैं और धारदार हथियार से हम लोग पर हमला किया गया आपका नाम संगम चौधरी

यहाँ पे मेरा ये राशन दुकान है इसमें आ, मेरा भाई था वो सामान इधर उधर कर रहा था वो आया आने के बाद वो बोला कि आपका आ, हमको ये सामान दो वो सामान दो कुछ बोला मेरा छोटा भाई को दिलीप अकूलिया तो वो बोला ये सामान दो वो सामान दो तो ये बोला कि अभी नहीं है भैया तो ऐसे ऐसा बात है तो वो गाली उली देने लगा था तो गाली उली देने लगा और उसको यहाँ पे गर्दन में पूरा पकड़ लिया नोच लिया है अच्छा उसके बाद जब हम उसको बोले जब हम घर में थे हम खाना खा रहे थे हम घर से निकले तो निकलने के बाद हम जब बोलने आए तो वो हम हम वो हमको बोल रहा है कि तुम बीजेपी करता है तुमको देख लेंगे तो ये करेंगे वो करेंगे पूरा हमको बोलने लगा वो लोग वो लोग क्या कोई पार्टी करता है हाँ वो लोग शायद टी करता है अच्छा तो वो लोग हमको डायरेक्ट बोलने लगा कि तुम ये पार्टी कर, करता है ये करता है तुमको देख लेंगे ये कर लेंगे तो फिर हम लोग उसको समझा करके फिर भेज दिया तो उसके बाद उधर से फिर दस लड़का ले करके आया दस लड़का ले करके आने के बाद पूरा रड कटारी और बाँस सब ले करके आया उसके बाद वो लोग बोला कि डायरेक्ट यहाँ पे आया आने के बाद पूरा गाली गलोज करने लगा ये करने लगा तो यहाँ बगल से बड़ा बाबू पार हो रहे थे तो हम बड़ा बाबू को बोले तो बड़ा बाबू बोले उसको भी बोले और हम लोग भी बोले कि आप लोग आइए थाना में फैसला करेंगे ठीक है तो हम लोग बोले ठीक है सर हम लोग थाना में आए उस टाइम मारपीट नहीं किया था नहीं उस समय मारपीट नहीं किया तो हम लोग जब थाना जाने वाले थे जब बड़ा बाबू यहाँ से चले गए बोले कि थाना आओ तो हम लोग यहाँ से जब जाने वाले तब अचानक से वो जब बड़ा बाबू चल गए अचानक से वो लोग बोलते हैं कि हम लोग बड़ा बाबू ये सबको नहीं मानते हैं हम लोग ऑन द स्पॉट फैसला करेंगे। तो वो लोग मेरा ऊपर मार मारे हैं मेरा भाई को मारे हैं सबको यहाँ पे। आपको कहाँ हम तो मेरा ये सर पे मारे हैं रड से और ये यहाँ पे चोट लगा है यहाँ पे मारे हैं रड से और अभी हम तुरंत अभी मेडिकल ये सब करा के आए हैं पुलिस को है आप लोग हाँ पुलिस को तो जनाए हैं अभी जाएंगे एफ करने के लिए क्या चाहते हैं अभी चाहते हैं ये कि ये सब राजनीतिक मुद्दा लेकर के ये सब जो करना आपस में ठीक नहीं है हो रहा बहुत खराब है अब बंगाल की राजनीति बहुत खराब हो रही है आपका नाम संजय चौधरी बीजेपी युवा मोर्चा मंडल की टोटली बोल रिपोर्टिंग ऐसे है আমাদের তৃণমূল কংগ্রেসের কোনো কোনো কাজকর্তা কোনো লিডশিপার এটা কোনো নলেজের বাইরে আছে হ্যাঁ কিছু নাই আর ওইটা যেটা আমরা শুনছি ওইটা মদের দোকান তো মদের দোকানে মারপিট না হলে কোথায় মারপিট হবে মদ বিক্রি করে একটা লিডার আর ওইখানে যদি মদ খেতে লোক যে মারপিট তো হবেই হ্যাঁ তো ওইটা তো বিজেপি বুঝবে আর বিশেষ করে থেকে বড়ো বাত আছে যদি মারপিট হয়েছে তাহলে আমাদের তো আমাদের কোনো কাজকর্তার কোনো এখানে হাত নেই আর যদি মারপিট হয়েছে তার জন্য প্রশাসন আছে প্রশাসন সক্রিয় আছে এখন কেন্দ্রীয় বাহিনীও নেমে আছে কোনো চিন্তার নেই বিজেপি মহারাজের কোনো চিন্তা করার দরকার নেই কেন্দ্রীয় বাহিনী আছে হ্যাঁ যে দোষী হবে সে সেটা পাবে লেকিন আমি এক একটা জিনিস পুরো হান্ড্রেড পার্সেন্ট আপনার খারিজ করছি যে আমার কোনো তৃণমূলের কাজকর্তা কোনো তৃণমূলের মানুষের সাথে যোগাযোগ নেই যেটা রিপোর্ট করছে এটা টোটালি ভুল এটা রং রিপোর্ট ধন্যবাদ 嗯，好的。